क्या आप दुनिया के सबसे बड़े हेलीकॉप्टर के बारे में जानते हैं? दोस्तों, आपने हाल ही में ये खबरें ज़रूर सुनी होंगी कि पाकिस्तान रूस से $9 बिलियन के दिफाई सौदे कर रहा है, जिनमें MiG-35 लड़ाका तैयारे और Mi-26 हेवी ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर भी शामिल हैं। अब ये खबर कितनी सच है ये तो अभी हम नहीं जानते, लेकिन आपको Mi-26 हेलीकॉप्टर के बारे में ज़रूर मालूम होना चाहिए। आइए इस बारे में कुछ बात करते हैं। दोस्तों, Mi-26 सोवियत दौर में बनाया गया एक हैवी ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर है। इस हेलीकॉप्टर ने अपनी पहली उड़ान 14 दिसंबर सन 1977 को भरी थी। तब से लेकर आज तक इस हेलीकॉप्टर ने हर तरह के फौजी और सिविल इस्तेमाल में अपना लोहा मनवाया है। Mi-26 में जदीद किस्म का रेडियो इलेक्ट्रॉनिक और नेविगेशन सिस्टम है, जिसकी मदद से ये न सिर्फ दिन में बल्कि रात में भी देखने की सलाहियत रखता है। यही नहीं बल्कि ये खराब मौसम में बआसानी उड़ान भर सकता है। Mi-26 हेलीकॉप्टर को उड़ाने के लिए 2 पायलट्स और 1 नेविगेटर या फ्लाइट इंजीनियर की ज़रूरत होती है। यह हेलीकॉप्टर 20 टन यानी 20,000 किलोग्राम से ज़्यादा वजनी सामान बहुत आसानी से उठा सकता है। इसमें तमाम कील कांटों से लैस 90 पैराट्रूपर्स फौजी भी सवार हो सकते हैं। इन्हीं खुसूसियात की वजह से Mi-26 को दुनिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर कहा जा सकता है। इस हेलीकॉप्टर की वजन उठाने की सलाहियत का अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि सन 2000 ईस्वी में खुद अमरीका को इस हेलीकॉप्टर की ज़रूरत पड़ गई, जब उसका अपना जाना माना हेलीकॉप्टर चिनूक अफगानिस्तान में एक ऑपरेशन के दौरान तबाह हो गया। इस ऑपरेशन में उसका दूसरा हेलीकॉप्टर ऐसा था जिसकी मरम्मत की जा सकती थी, लेकिन तमाम तर गैर जरूरी पुर्जे निकाल देने के बावजूद फिर भी इसका वजन 12 टन था। यहाँ सबसे बड़ी रुकावट यही थी कि इतने ज्यादा वजन को उठाया कैसे जाए, क्योंकि अमरीकी ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर CH-53 सुपर स्टैलियन भी 9 टन से ज्यादा वजन नहीं उठा सकता। तब रूस के एक सिविल ऑपरेटर से Mi-26 हेलीकॉप्टर लिए गए, जिनकी मदद से इस तबाहशुदा चिनूक हेलीकॉप्टर के हिस्से पहले काबुल और फिर वहां से बगराम एयरबेस पहुंचाए गए। रूस के अलावा चीन, भारत और दुनिया के कई ममालिक की फौजें Mi-26 हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल कर रही हैं। पाकिस्तान रूस से MiG-35 खरीदे या ना खरीदे, लेकिन उसे Mi-26 जरूर लेनी चाहिए, क्योंकि इनकी शमूलियत से पाकिस्तानी अफवाज की कारकर्दगी में गैर मामूली इजाफा होगा।